नेक्स्ट पार्ट में आपने देखा लड़के ने लड़की का हाथ पकड़कर ले जा रहा था, तब तक लड़का वहाँ आ जाता है। लड़की बोलती है ये मेरे को लेकर जा रहा था पागल बनाकर। पागल। लड़का उस लड़के के ऊपर स्प्रे मारता है, लड़की को लेकर भागने की कोशिश करता है, तब तक लड़का लड़की का हाथ पकड़ लेता है। लड़की रोते रोते बोलती है मैंने कुछ नहीं किया, वही सब बोल रहा था। फिर लड़का लड़की को बेड पर लाकर पटक देता है। लड़की बोलती है कुछ करोगे तो मैं मारने लगूंगी। तभी लड़का उसके ऊपर आ जाता है। तभी लड़की नौटंकी करने लगती है और दिमाग लगाती है और लड़के को दबा देती है और बोलती है अब कुछ करके दिखाओ, और नौटंकी करने लगती है और नौटंकी करते हुए रोने लगती है। लड़का तुरंत हट जाता है। लड़की बोलती है तुम नहीं हटे रहते तो आज मैं मारने लगती तुमको, और सलाम करके वहाँ से भागकर चली जाती है और किचन में जाकर अपना गुस्सा निकालती है और बोलती है आ जाएगा तो इसी चाकू से उसको